Title: The Lost Ring and the Trial of Trust. Once upon a time, in a small village nestled between mountains and rivers, lived a young boy named Leo. किसी समय की बात है, पहाड़ों और नदियों के बीच बसे एक छोटे से गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम लियो था. He was lively, kind-hearted, and wore a simple silver ring given to him by his late father. वह हंसमुख, दयालु और अपने दिवंगत पिता द्वारा दिया गया एक साधारण चांदी का अंगूठी पहनता था. Leo treasured this ring as a reminder of his father's love and legacy. लियो इस अंगूठी को अपने पिता के प्यार और विरासत के प्रतीक के रूप में संजोकर रखता था. One day, Leo noticed the ring was missing from his finger. एक दिन, लियो ने देखा कि उसकी उंगली से अंगूठी गायब है. He searched everywhere, in the forest, near the river, and all around his small house. उसने हर जगह तलाश की, जंगल में, नदी के पास, और अपने छोटे से घर के चारों ओर. But the ring was nowhere to be found. लेकिन अंगूठी कहीं नहीं मिल रही थी. Distraught, he slumped by an ancient tree and whispered, "If only someone could help me find my ring." उदास होकर, वह एक पुराने पेड़ के पास बैठ गया और बुदबुदाया, काश कोई मेरी अंगूठी ढूंढने में मेरी मदद कर पाता. Suddenly, he heard a gentle voice. "Do not worry, young Leo," it said. अचानक, उसे एक कोमल आवाज सुनाई दी. चिंता मत करो, युवा लियो, आवाज ने कहा. To his surprise, 3 small creatures emerged from the bushes. आश्चर्यजनक रूप से, 3 छोटे छोटे प्राणी झाड़ियों से बाहर निकले. They were the tree folk, willow, oak, and spruce. वे पेड़ के प्राणी थे, willow, oak और spruce. These were ancient creatures who rarely showed themselves to humans. ये प्राचीन प्राणी थे जो बहुत कम ही मनुष्यों के सामने आते थे. But they could see Leo's pain and wanted to help. लेकिन वे लियो का दर्द देख सकते थे और उसकी मदद करना चाहते थे. Your ring is precious, and we will aid you, said Willow, the wisest of the 3. तुम्हारी अंगूठी बहुमूल्य है, और हम तुम्हारी सहायता करेंगे, तीनों में सबसे बुद्धिमान विलो ने कहा. Close your eyes, think deeply of the ring, and let your heart guide you. अपनी आंखें बंद करो, अंगूठी के बारे में गहराई से सोचो, और अपने दिल को तुम्हारा मार्गदर्शन करने दो. Leo closed his eyes and focused on his father's memory. लियो ने अपनी आंखें बंद की और अपने पिता की यादों पर ध्यान केंद्रित किया. When he opened them, he saw a soft glow leading toward the river. जब उसने अपनी आंखें खोली, तो उसने नदी की ओर एक हल्की सी चमक देखी. He followed the light until it stopped near a pile of rocks. वह उस रोशनी के पीछे चला जब तक वह एक पत्थरों के ढेर के पास रुक नहीं गई. As he reached down to search, his cousin, Ivan, appeared from behind a tree. जैसे ही वह खोजने के लिए झुका, उसका चचेरा भाई, इवान, एक पेड़ के पीछे से प्रकट हुआ. Looking for something, Leo? Ivan asked with a smirk. कुछ ढूंढ रहे हो, Leo? इवान ने मुस्कराते हुए पूछा. Ivan was known for his jealousy and often resented Leo's happiness. इवान अपनी जलन के लिए जाना जाता था और अक्सर लियो की खुशी से नफरत करता था. Yes, Leo replied, I lost my father's ring, and I think it's around here. हाँ, लियो ने जवाब दिया, मैंने अपने पिता की अंगूठी खो दी है, और मुझे लगता है कि यह यहीं कहीं है. Ivan offered to help but had a strange gleam in his eye. इवान ने मदद करने की पेशकश की, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी. While Leo was distracted, Ivan quickly slipped the ring into his own pocket. जब लियो का ध्यान भटक गया, तो इवान ने जल्दी से अंगूठी को अपनी जेब में डाल लिया. I didn't find anything, Ivan lied. मुझे कुछ नहीं मिला, इवान ने झूठ कहा. He patted Leo on the back and left, leaving Leo more heartbroken than before. उसने लियो की पीठ थपथपाई और चला गया, जिससे लियो पहले से अधिक दुखी हो गया. Distraught and suspecting foul play, Leo returned to the tree folk. उदास और धोखाधड़ी का संदेह करते हुए, लियो पेड़ के प्राणियों के पास लौट आया. I think my cousin has taken my ring, he confessed. मुझे लगता है कि मेरे चचेरे भाई ने मेरी अंगूठी ले ली है, उसने स्वीकार किया. The tree folk nodded solemnly. पेड़ के प्राणियों ने गंभीरता से सिर हिलाया. Sometimes, even family can betray us, said Oak. कभी कभी, यहाँ तक कि परिवार भी हमें धोखा दे सकता है, ओक ने कहा.
But do not lose hope. Let us call upon a higher power to reveal the truth. लेकिन उम्मीद मत खो। आओ हम किसी उच्च शक्ति को सच्चाई प्रकट करने के लिए बुलाएं। With that, Willow summoned the great god of justice, a powerful and fair deity who protected the innocent. इसके साथ ही, विलो ने महान न्याय के देवता को बुलाया, जो एक शक्तिशाली और निष्पक्ष देवता थे जो निर्दोषों की रक्षा करते थे। In a flash of light, the god appeared before them, tall and majestic, holding scales in one hand and a sword in the other. एक तेज रोशनी में, देवता उनके सामने प्रकट हुए, ऊंचे और शानदार, एक हाथ में तराजू और दूसरे में तलवार पकड़े हुए। Who calls for justice? Boomed the god's voice. किसने न्याय की पुकार लगाई? देवता की गूंजती आवाज आई। Leo stepped forward and humbly explained his situation. लियो ने आगे बढ़कर विनम्रता से अपनी स्थिति समझाई। The god of justice listened carefully and then commanded Ivan to appear. न्याय के देवता ने ध्यान से सुना और फिर इवान को प्रकट होने का आदेश दिया। A burst of light transported Ivan to their presence, and he trembled under the god's piercing gaze. एक तेज रोशनी में इवान उनके सामने प्रकट हुआ, और देवता की तीव्र दृष्टि के सामने कांप उठा। Did you take your cousin's ring? The god asked in a voice that demanded honesty. क्या तुमने अपने चचेरे भाई की अंगूठी ली है? देवता ने ईमानदारी की मांग करने वाली आवाज में पूछा। At first, Ivan lied and denied it. पहले तो इवान ने झूठ बोला और मना कर दिया। But the god was not fooled. लेकिन देवता धोखे में नहीं आए। He held his scales high, and they began to tilt, showing the weight of Ivan's deceit. उन्होंने अपने तराजू को ऊंचा उठाया, और वह झुकने लगे, जिससे इवान के धोखे का भार दिखने लगा। Feeling the overwhelming pressure of guilt, Ivan finally confessed. गहरे अपराधबोध के दबाव को महसूस करते हुए, अंततः इवान ने कबूल कर लिया। Yes, I took it. I was jealous of Leo's happiness. हाँ, मैंने इसे लिया। मैं लियो की खुशी से जलता था। The god frowned but saw a hint of remorse in Ivan's eyes. देवता ने गुस्से से देखा, लेकिन इवान की आंखों में पश्चाताप की झलक देखी। He turned to Leo. Do you wish to punish your cousin? He asked. उन्होंने लियो की ओर रुख किया। क्या तुम अपने चचेरे भाई को सजा देना चाहते हो? उन्होंने पूछा। लियो, though hurt, took a deep breath and shook his head. लियो ने, हालांकि वह आहत था, गहरी सांस ली और सिर हिलाया। No, I only want my ring back. And I hope Ivan learns to be kind and fair. नहीं, मैं बस अपनी अंगूठी वापस चाहता हूँ। और मुझे आशा है कि इवान दयालु और न्यायप्रिय बनना सीखेगा। Impressed by Leo's forgiving nature, the god of justice nodded. लियो की क्षमाशीलता से प्रभावित होकर न्याय के देवता ने सिर हिलाया। He lifted the scales, and the ring appeared in Leo's hand, gleaming brighter than before. उन्होंने तराजू उठाया, और अंगूठी लियो के हाथ में पहले से अधिक चमकदार दिखाई दी। To reward your honesty and kindness, Leo, this ring will forever protect you from harm, the god declared. तुम्हारी ईमानदारी और दयालुता के पुरस्कार के रूप में, लियो,